दोस्तों देखिए, जब हाइड्रोलिक प्रेस से टमाटर को दबाया जाता है उसका क्या हाल होता है, देखने के बाद कुछ सेटिस्फाइंग होगा। ओहो दोस्तों, जो टमाटर का हाल हुआ वो तो देखिए, अब वाटरमेलन का क्या हाल होगा। अगर उसको हाइड्रोलिक प्रेस से दबाया जाएगा तो उसका तो कचूमर निकल के पूरा पूरा रस बाहर आ गया। ओहो, यहाँ तक तो फिर भी ठीक था, लेकिन ये क्या मिक्सर, इसका क्या होगा जानने से पहले आप इन दोनों में से किस झंडे को ज्यादा पसंद करते हैं। अगर आप भी मेरी तरह तिरंगे को प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में जय हिंद लिखें। दोस्तों जब हाइड्रोलिक प्रेस से मिक्सर को दबाया गया तो उसका अंजल पंजर निकल गया। दोस्तों देखिए, घर के मिक्सर का ऐसा मत करना वरना मम्मी बहुत पिटाई करेगी।